हम इसे ऑन करेंगे। फ़िल्टर, ये फ़िल्टर की क्वालिटी दिखा रहा है। इसके बाद अभी ये AQI 20 दिखा रहा है, तो हम 47 अभी ये रीड कर रहा होगा और ये बढ़ते जा रही है रीडिंग। तो जैसा देख पा रहे हैं अभी मेरे रूम की AQI लगभग 318 पहुंच चुकी है। इट्स 321 नाउ। प्यूरीफायर स्टार्ट हो चुका है। 351 अभी ये रीडिंग ले रही है। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ लेज़र सेंसर हमारे पीछे, इसके पीछे है। प्यूरीफायर ये ऑन हो चुका है। बहुत नॉइज़ नहीं है इसमें। अभी मेरे रूम का जो AQI है वो लगभग 351 353 ऐसे है, 355। अब हम आधे घंटे बाद देखेंगे कि ये कितना प्यूरीफाई हुआ। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे ये अभी रेड है। ये ऑटो मोड में है। और ये बहुत ही तेज़ी से एयर प्यूरीफाई भी कर रहा है। रूम देख सकते हैं, रूम ज़्यादा बड़ा नहीं है। ये 10 बाई 10 लगभग 100 स्क्वायर फीट की रूम है। अब देखते हैं इसे कितना टाइम लगता है। ये 350 से स्टार्ट हुई थी, अभी लगभग 10 मिनट ही हुए हैं। AQI 230 तक हो गया है। काफ़ी इफेक्टिव सा लग रहा है। देखते हैं ये ग्रीन कब तक होता है। अभी ये 150 आ चुका है। 150 से लो होने पर जैसा कि देख सकते हैं ये इंडिकेटर जो है ये ऑरेंज हो जाता है। अभी फर्दर ये कम हो रहा है और इसकी स्पीड भी कम हो गई है। अभी 150 के अराउंड अगर थोड़ा AQI 150 से कम होती है तो ये थोड़ा नॉर्मल मोड में हो जाता है। चलिए देखते हैं अभी कितना टाइम लेता है 100 से बिलो जाने में। लगभग 22-23 मिनट हुए अभी और ये ग्रीन हो चुका है। AQI अभी 75 बिलो 75 ऐसे फ्लक्चुएट कर रही है। और ये आधे घंटे हो चुके हैं और एयर प्यूरीफायर अच्छे से काम कर रहा है। इसकी स्पीड भी काफ़ी धीमी हो चुकी है, देख सकते हैं जैसा। अब AQI 50 और बिलो 50 रह रही है। ओके गाइस, थैंक यू।